Let us start the lecture. This call is now being recorded. Great. See, last time, I think we had done the relation between mass and mole, and also between the mole and volume, right? So, आज का जो lecture है वो थोड़ा सा और भी mole concept पर ही है. We are also going to see the relation between the mole and the particle. And we'll take some more questions. Okay, some questions we are going to solve. चलो, तो relationship को थोड़ा explain करते हैं. The relation between mole and mass. What was the conversion? अगर मुझे मोल से मास में जाना है तो कैसे जाएंगे? मल्टीप्लाई बाय मॉलिक्यूलर वेट. यस, वेरी गुड. सो वी हैव टू मल्टीप्लाई दिस बाय मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास. वेरी गुड. बाय मॉलिक्यूलर वेट. इफ आई वांट टू कन्वर्ट मास इनटू मोल्स, डिवाइड बाय मॉलिक्यूलर वेट, डिवाइडेड बाय द मॉलिक्यूलर वेट. If I have to go from mole towards the volume, multiply by 22.4 liter. This is volume of the gas at HTP. Gaseous volume. Multiply 22.4 liter. Very good. Now, if I want to convert this volume back to the mole, divide by 22.4 liter. Now, today we'll focus more on this relationship, the third one. If I want to go from mole to particles, multiply by NA. By Avogadro's number. Avogadro's number, NA. Multiply by Avogadro's number, NA. Similarly, particle to mole. Divide by NA. Divide by Avogadro's number. Divide by Avogadro's number. Very good. Now, in this mole triangle, focus on this particle. These particles can be atoms, ions. Particles can be molecules. Particle can be ions, or even these particles can be electrons. Electrons. So ये जो relationship है mole into Na, exactly ये मुझे क्या देता है? ये क्या मुझे directly electron दे रहा है, ions दे रहा है, molecule या atom? In detail, let's see these relationships. Okay, the mole triangle we revised: mole to mass, mole to volume, and mole to particle. Now let's focus on this part: mole to particle. So, देखो mole से particle के लिए यहाँ पर if I have an element. Remember this. If you have an element and if you multiply by this Na, directly you are going to get the atom. Remember, अगर कोई element है और तुमने उसके साथ Avogadro's number multiply कर दिया, if I have one mole of carbon, if you have one mole of iron, so directly you will multiply by this Na, you will get the atom. But suppose you don't have the element. But you have a compound. Then, if you multiply by Na, you are not going to get directly an atom, but you are going to get a molecule. Because the smallest particle is molecule. And from molecule, then you have to go anywhere. From molecule, either you can go towards the atoms, or even you can go towards the ions depending upon how many ions it contains, or you can go towards the electron also depending upon how many electron in the molecule is present. Similarly, from an atom, atoms se hum log ko ions to nahi milenge, but from atoms I can go towards the electron. So, aaj ek do example lekar ke ye jo relationship hai inhi ko samjhenge. Pehle ye tum apne book mein सिंबॉलिकली ड्रॉ कर लो. फ्रॉम एलिमेंट मल्टीप्लाई बाय एनी आई विल गेट एटम. फ्रॉम
atom I can get the electron. Atom से electron कैसे मिलेगा? You have to multiply the atomic number. You have to multiply by the atomic number. Then you will get the number of electron. जैसे carbon का atomic number कितना है? 6 है. Atomic number represent what? Total number of electron present in the particular atom. Okay, that we'll see. Same thing over here. Just you write down this sketch diagram, and then one by one I will take examples, and we'll find how to find the electrons, how to find the ions, how to find the number of atoms, etc. Okay. Just note this down, guys. Done. Okay, good. So let's see some examples. First example. Suppose मुझे question दिया गया find the number of atoms and electrons present in 72 grams of carbon. Yes, guys. Yeah, tomorrow question. Find the total number of atoms and electrons present in 72 grams of carbon. So here I have the mass of the carbon. So कैसे करेंगे बताओ? सबसे पहले mass से कहाँ जाएंगे? Mole. Mass से कहाँ जाएंगे? Mole. सारा तुम्हारा रिलेशन मोल से स्टार्ट होता है. सबसे मास को मोल में कन्वर्ट करते हैं. लेट्स सी, 72 ग्राम्स ऑफ कार्बन इज इक्वल टू हाउ मच? 72 डिवाइडेड बाय 12. मास से मोल में जा रहे तो डिवाइड बाय एटॉमिक वेट. व्हाट इज द एटॉमिक वेट ऑफ कार्बन? 12. 12 अपॉन 12 मींस कितने मोल्स हो गए? 6. वेरी गुड. तो अब मुझे पता है कि 6 मोल्स है. तो फ्रॉम मोल्स मुझे कहाँ कहाँ पे जाना है? अभी मैंने तुमको बोला अगर तुमको मोल से एटम में जाना है, क्योंकि ये एलिमेंट है कि नहीं? कार्बन इज एन एलिमेंट. यस. तो मोल से एटम में जाने के लिए क्या करना है? मल्टीप्लाई बाय एवोगाड्रो नंबर. तो यहाँ पर 6 मोल्स है मेरे पास. नाउ आई एम मूविंग अहेड. नाउ 6 मोल्स of carbon is equal to 6 into Na atoms. So, mere number of atoms ho gaye student 6 Na. Now, I can easily find the exact value. That is not very, very difficult. Na ki value kitni hai? Na is 6.02 into 10 raised to 23. That we can multiply. Chalo, filhal main answer Na mein jhagda hu. So, 6 Na atoms. But now I also want how many electrons are present. अब मुझे एक चीज बताओ, एक कार्बन एटम के पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक कार्बन एटम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? इलेक्ट्रॉन इज द एटॉमिक नंबर, नॉट मास. 12. इसका मतलब क्या है? एटॉमिक नंबर है. कार्बन का एटॉमिक नंबर देखो, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, कार्बन. कार्बन इज द नंबर 6 एलिमेंट. इसका मतलब एक कार्बन के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? 6. तो अगर एक कार्बन एटम में 6 इलेक्ट्रॉन है और तुम्हारे पास कितने कार्बन एटम है? तुम्हारे पास 6 Na कार्बन एटम. तो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन यू विल हैव? 36 multiplied by 6 Na electron, isn't it? Yes. So your answer is 36 Na. तो देखो अगर तुम अगर मेरा जो मैंने तुमको जो स्केच फॉर्मूला दिया है अगर उसको रेफर करो तो बिल्कुल ऐसे ही चल रहा है. अरे कि नहीं, जो भी मोल्स मिला तुमको उसको Na से मल्टीप्लाई किए तो एटम मिला, और जो एटम मिला उसको तुमने किससे मल्टीप्लाई किया? एटॉमिक नंबर. और तुमको इलेक्ट्रॉन्स मिल गए. यस, everyone clear how to go from mass to mole, mole to atom and atom to electron? तो ये एक रास्ता है जिसपे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तुमको. ये है पार्टिकल वाला जो डायरेक्शन है, मास टू मोल, मोल टू पार्टिकल. नोट डाउन करो ये.
यस नोटेड डन सर डन ओके चलो अब एक दूसरा क्वेश्चन ये फाइंड करके दो मुझे फाइंड द नंबर ऑफ एटम्स एंड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन 5.6 लीटर ऑफ ऑक्सीजन गैस। इसको सॉल्व करो। फाइंड द नंबर ऑफ एटम्स एंड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन 5.6 लीटर ऑफ ऑक्सीजन। यहाँ पे तुम्हें वॉल्यूम दिया है और तुमसे उसने नंबर ऑफ एटम्स एंड इलेक्ट्रॉन पूछे। वॉल्यूम से तुमको जाना है अभी हमेशा पहले किधर जाएंगे बताओ मुझे हायरार्की पहले वॉल्यूम मोल वॉल्यूम टू मोल फिर एटम से मोल ये स्टूडेंट तो कैलकुलेट करो ये फटाफट कर रही है देखो यहाँ पे तुमको दिया है वॉल्यूम 5.6 लीटर ऑफ ऑक्सीजन पहले मैं वॉल्यूम से मोल पे जा रहा हूँ कैसे जाएंगे वॉल्यूम से मोल 5.6 डिवाइड बाय 22.4 लीटर अराउंड 1/4 मोल 5.6 22.4 आर डिविजिबल 4 के टेबल में सीधा है योर आंसर इज 1/4 मोल फॉर दिस चेक करो ये वॉल्यूम से मोल मिल गया यस नाउ फ्रॉम मोल वी हैव टू गो टुवर्ड्स व्हाट नंबर एटम बताओ मुझे 1/4 मोल ऑफ होती है 1/4 मोल फोटो डीवी वॉल हाउ मेनी एटम्स 1/4 इनटू एन यस व्हाट एटम सर लिख रहे हैं मोल ऑफ फोटो एक मिनट फोटो इज व्हाट फोटो इज अ कंपाउंड राइट यस डीवी 1/4 मोल ऑफ ऑक्सीजन और दिस इज अ मॉलिक्यूल जो हायरार्की चार्ट बनाया है उसमें देखो अगर तुमको कोई कंपाउंड दिया है तो अवोगैड्रोस नंबर तुमको कहां तक लेके जाएगा ये तुमको मॉलिक्यूल तक लेके जाएगा इजंट इट यस मल्टीप्लाई बाय एन विल टेक यू टुवर्ड्स द मॉलिक्यूल ऑक्सीजन इज नॉट एन एलिमेंट दिस ऑक्सीजन इज अ कंपाउंड अगर कंपाउंड के मोल में तुम एने मल्टीप्लाई करते हो तो तुमको एटम नहीं मिलेगा क्या मिलेगा तुमको मॉलिक्यूल तो मुझे कितना मिला मुझे मिला 1/4 मोल ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल लेकिन क्या मुझसे मॉलिक्यूल पूछा है नहीं एटम्स पूछा है तो एटम्स आगे बढ़ते हैं अब कैसे मिलेगा एटम्स तो एटॉमिक देखो मैंने उधर चार्ट में लिखा है 1/4 या फॉर मोल ऑफ यहाँ पर 1/4 Na हो जाएगा ना ये 1/4 मोल ऑफ ऑक्सीजन इज इक्वल टू 1/4 Na मॉलिक्यूल मल्टीप्लाई बाय Na कर दिए ये 1/4 Na मॉलिक्यूल अब ये 1/4 Na में कितना मल्टीप्लाई करेंगे एटॉमिसिटी 2 तो ये हो गए तुम्हारे एटम्स मतलब नंबर ऑफ एटम्स कितने हो गए स्टूडेंट Na/2 एटम्स समझते जाओ देखो वो हम अपने चार्ट से भी इसको कंपेयर करके समझेंगे पहले हमें वॉल्यूम दिया है वॉल्यूम से हम लोग किधर गए वॉल्यूम से हम लोग गए मोल में मोल में वॉल्यूम से मोल डिवाइडेड बाय 22.4 लीटर मुझे मिला कितना मोल 1/4 मोल मोल अभी मोल से मुझे कहां जाना पड़ेगा देखो वो चार्ट मैंने बनाया पहले मोल से कहां जाओगे
मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल से एटम एटम समझ गए तो और वहां से तुम इलेक्ट्रॉन पे भी जा सकते हो फिर एटम से इलेक्ट्रॉन पे भी जा सकते हो यहाँ पर देखो 1/4 Na तुम्हारा मॉलिक्यूल था लेकिन एक मॉलिक्यूल में इनटू टू क्यों किया मैंने क्योंकि ऑक्सीजन की एटॉमिसिटी 2 है एटॉमिसिटी कितनी है एटॉमिसिटी 2 है मैंने तुमको बोला है अगर तुमको मॉलिक्यूल से एटम में जाना है तो क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एटॉमिसिटी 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 ऑफ ऑक्सीजन 2 तो मेरे पास आ गया Na/2 एटम डियर एवरीवन नाउ आई वांट इलेक्ट्रॉन तो मुझे इसमें इलेक्ट्रॉन्स कितने आएंगे हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स अब मुझे बताओ एक ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं एक ऑक्सीजन एटम में कितने इलेक्ट्रॉन्स एट ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर देखो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर 8 है तो अगर एक में 8 इलेक्ट्रॉन है तो ये Na/2 है तो कितना हो जाएगा 8 मल्टीप्लाइड बाय Na/2 4 4 Na electrons. Na. Answer will be 4 Na electrons. Is this part clear? Yes. Everyone, समझे? Yes. So, पहले volume क्या है moles में? देखो मैं फिर से तुमको in short बता रहा हूँ. Volume को divide by 22.4 किए तो हम चले गए moles. हमेशा पहले तुमको mole में आना है. चाहे वो mass देंगे या volume देंगे या direct mole देंगे. तुमको पहले मोल्स में आना है फिर मोल से तुमको कहाँ जाना है मोल चेक करो कि वो एलिमेंट है कि कंपाउंड है अगर एलिमेंट है तो डायरेक्ट एटम मिल जाएगा लेकिन अगर कंपाउंड है तो तुमको डायरेक्टली एटम नहीं मिलेगा बल्कि क्या मिलेगा मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल में एटॉमिसिटी मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेंगे एटम्स और फिर उस एटम से इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लाई करोगे तो मिलेंगे टोटल इलेक्ट्रॉन चलो तो ये चलो फिर और भी एग्जांपल्स देखते हैं बहुत सारे चलो चलो अभी ये सॉल्व करो फाइंड द नंबर ऑफ एटम्स एंड इलेक्ट्रॉन्स इन 4.4 ग्राम्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड चलो इसको सॉल्व करते हैं एटॉमिक वेट में दे देता हूँ कार्बन का एटॉमिक वेट है 12 ऑक्सीजन का एटॉमिक वेट है 16 स्टूडेंट चलो स्टार्ट करो सॉल्व करना अब तो मुश्किल नहीं है कार्बन डाइऑक्साइड दिया गया है उसके 4.4 ग्राम्स में यू हैव टू फाइंड हाउ मेनी एटम्स आर प्रेजेंट एंड ऑल्सो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट See, here we are given 4.4 grams of carbon dioxide. सबसे पहले 4.4 grams carbon dioxide must be converted into moles. Yes. मास से मोल में जाना है चलो मुझे बताओ कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूलर वेट कितना है 44 कार्बन 12 ऑक्सीजन 16 16 32 वेरी गुड 44 तो डायरेक्टली मैं यहाँ पे कर रहा हूँ 4.4 डिवाइडेड बाय 44 0.1 0.1 मोल यस गाइस मिला ये सबको यस यस कंपाउंड दिया 0.1 मोल दिया है ओके अब मुझे मोल से एटम्स में तो चलो 0.1 मोल है लेकिन मोल से डायरेक्टली एटम में जा सकता हूँ नहीं पहले मुझे कहाँ जाना पड़ेगा मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल ऑक्साइड एक एलिमेंट नहीं है क्या एक कंपाउंड कंपाउंड है 0.1 को इनटू Na करना पड़ेगा ये 0.1 Na मुझे क्या देगा ये मुझे मॉलिक्यूल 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 0.1 Na मॉलिक्यूल में अब मैं मल्टीप्लाई बाय क्या करूंगा एटॉमिसिटी 0.1 Na मल्टीप्लाइड बाय हाउ मच बताओ कार्बन डाइऑक्साइड का एटॉमिसिटी बताओ 3 वेरी गुड एटॉमिसिटी इज 3 बिकॉज़ देयर इज वन कार्बन एटम टू ऑक्सीजन एटम तो इसका मतलब मेरे पास जो नंबर ऑफ एटम हो गए वो कितने हो गए 0.3 Na नंबर ऑफ एटम्स कितने हो गए 0.3 क्लियर और यहां से अगर मुझे इलेक्ट्रॉन पूछा है
चलो बताओ कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, ये एटम हो गए 0.3 Na एटम। देखो हर चीज मिल रही तुमको, मोल अगर पूछेगा तो कितने मोल 0.1 मोल, मॉलिक्यूल पूछेगा तो कितने मॉलिक्यूल 0.1 Na मॉलिक्यूल, एटम पूछेंगे तो कितने एटम 0.3 Na एटम। चलो इलेक्ट्रॉन निकालते हैं 0.3 Na मल्टीप्लाइड बाय, अब मुझे बताओ एक कार्बन डाइऑक्साइड में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, इन वन कार्बन डाइऑक्साइड हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन, चलो गिन लेते हैं 18। एक कार्बन है और दो ऑक्सीजन है, यही है ना कार्बन डाइऑक्साइड, यस। अब मुझे बताओ एक कार्बन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है, 6। एक ऑक्सीजन के पास कितना है, 8। इस वाले ऑक्सीजन के पास भी कितना है, 8 है, 8। एक कार्बन डाइऑक्साइड में तुम्हारे पास एक कार्बन एटम है और दो ऑक्सीजन एटम है, यस। तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए इनके पास, 20। 8 + 8 = 16, 16 + 6 = 22। इनटू मुझे क्या करना पड़ेगा, 22 इज दिस पार्ट क्लियर, यस। तो एक कार्बन डाइऑक्साइड में यहाँ पर 22 इलेक्ट्रॉन्स है, तो यहाँ पर आप टोटल मल्टीप्लाई करो 22 तो कितने हो जाएंगे, 0.6 Na, 22 3 था, it will be 6.6 Na, and are present, number of electrons 6.6 Na, is this part clear, yes। चलो तो ये कंप्लीट कर लो, सर सॉल्व करते टाइम इसका वैल्यू लिखना पड़ेगा, अगर तुमको एग्जाम में वैल्यू पूछा है तो इनटू एनए कर देना, अगर वैल्यू नहीं पूछा है तो इनटू एनए में दिया है तो इनटू एनए छोड़ देना, ऑप्शंस में अगर आया जैसे एंट्रेंस वगैरह में वो लोग एनए में छोड़ देते तो तुम वहीं पे मार्क कर देना, एग्जाम में लिखने के टाइम पे इनटू एनए कर देना, इनटू एनए का वैल्यू तो पता है ना तुमको, 6.022 × 10⁻²⁰। चलो ये डन, यस सर। देखो अब आयंस का भी देख लेते हैं, हाउ मेनी आयंस आर प्रेजेंट, कई बार तुमको आयंस पे क्वेश्चन आता है। अब जैसे मान लो मैं अगर ले रहा हूँ एक कंपाउंड ले लेता हूँ मैं PbCl2, अगर मैं इस PbCl2 को ओपन करूँ तो PbCl2 में क्या है, एक Pb2 प्लस है और दो Cl माइनस है, देख रहे हो 1 Pb एंड 2 Cl माइनस, मतलब हाउ मेनी कटाइंस आई हैव, मेरे पास कटाइंस कितने हैं 1 और मेरे पास अनायंस कितने हैं 2 एंड टोटल आयंस अगर मैं बोलूं तो कितने हैं 3 टोटल आयंस 3 है, मतलब एक मॉलिक्यूल के अंदर फ्रॉम वन मॉलिक्यूल आई हैव 3 आयंस, इजंट इट। तो तुमको जो मॉलिक्यूल्स होंगे वहीं से तुमको कटायन और अनायन मिल जाएंगे और वहीं से तुमको देखना है कि कितने आयंस है, तो जो भी तुम्हारा मॉलिक्यूल है उसको उसके आयन से मल्टीप्लाई कर दो, तुमको नंबर ऑफ आयंस मिल जाएंगे। एग्जांपल मैं लेता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल समझो इसी PbCl2 में अगर मुझे बोला उन्होंने 5 mole of PbCl2 इज प्रेजेंट, मुझे बताओ इस 5 mole of PbCl2 में कितने मॉलिक्यूल मिलेंगे, 5 Na मॉलिक्यूल मिलेंगे कि मल्टीप्लाई बाय Na, 5 mole of PbCl2 विल गिव 5 Na मॉलिक्यूल, यस यस। अच्छा अब इसी मॉलिक्यूल में कितने पूछा जा रहा है, तो एक मॉलिक्यूल में कितने आयंस हैं, ये देखो एक कटायन और दो अनायन है, yes। तो हाउ मेनी आयंस हो गए, 15 Na आयंस। अच्छा अगर कहीं तुमसे पूछ लिया कि सिर्फ बताओ कटायंस कितने हैं, या तुमसे पूछ लिया कि नहीं सिर्फ बताओ अनायंस कितने हैं, तुम बता सकते हम लोग सिर्फ कटायंस अनायन कितने हैं, 5। तो ये देखो PbCl2 में एक कटायन और दो अनायन है, मतलब इधर पे 5 Na में यू हैव ओनली 5 कटायन एंड 5 × 2 10 anion। इज दिस पार्ट क्लियर एवरीवन, एक कंपाउंड में एक कटायन और दो अनायन था,
ओवरऑल आयंस में तुमको 15 मिल गए, लेकिन अगर सिर्फ कटायन पूछा तो इस 5 को मल्टीप्लाई बाय 1 करोगे और यहाँ पर इस 5 को मल्टीप्लाई बाय 2 करोगे, तुमको 10 अनायंस मिल जाएगा और 5 कटायंस मिल जाएंगे, एंड टोटल वैल्यू विल बी ऑलवेज 15 एनए आयंस। ठीक है, ये 5 मतलब 5 एनए, हां दिस विल बी 5 एनए कटायंस एंड दिस विल बी 10 एनए अनायंस। बाकी एनए की वैल्यू तुम हमेशा सब्स्टिट्यूट कर सकते हो। इजी, क्लियर? नोट डाउन करो। अभी देखो यहाँ पर तुमको कई बार क्वेश्चन ऐसे आता है कि पर्टिकुलर एटम्स पूछते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल, यस, जैसे मैंने तुमको दे दिया, आई हैव 5.1 ग्राम्स ऑफ अमोनिया, और वो लोग पूछेंगे फाइंड द नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स, ऐसे पूछा है क्वेश्चन। In 5.1 grams of ammonia, only give me number of hydrogen atoms. तो ये सब कैसे करेंगे? तो सबसे पहले मास से कहाँ जाएंगे? बताओ मुझे, जो रास्ते हो बताओ, तुमको मास दिया है ना? पहले मास से मोल बनाएंगे। Yes, मास से मोल, फिर मोल से मॉलिक्यूल। Number of particles. हाँ, number of particles मतलब molecules. Molecule. फिर मॉलिक्यूल से जब तुम एटम में जाते हो तो क्या मल्टीप्लाई करते हो? एटॉमिसिटी करते हो। एटॉमिसिटी। यहाँ पर मुझे पूरी एटॉमिसिटी नहीं चाहिए, यहाँ पर मुझे सिर्फ किसका एटम चाहिए? हाइड्रोजन। एटॉमिसिटी मल्टीप्लाई करेंगे सिर्फ हाइड्रोजन। इजी समझे? तो यहाँ पे सिर्फ मल्टीप्लाई बाय 3 करोगे तो तुमको हाइड्रोजन मिल जाएगा। चलो चेक करते हैं कैसे। 5.1 ग्राम्स ऑफ अमोनिया, 5.1 ग्राम्स ऑफ अमोनिया। चलो पहले मास से कहाँ पे जाएंगे? मास से मोल में। मास से मोल। अमोनिया का मॉलिक्यूलर वेट बताओ। व्हाट इज मॉलिक्यूलर वेट ऑफ अमोनिया स्टूडेंट्स? 1 नाइट्रोजन एंड 3 हाइड्रोजन। तो नाइट्रोजन होता है 14। चलो यहाँ पे मैं तुमको एटॉमिक वेट दे दू, नाइट्रोजन 14 है और हाइड्रोजन 1 है। हाइड्रोजन 1, 17। मॉलिक्यूलर वेट कितना हो गया? 17। चलो, व्हाट 5.1 ग्राम्स ऑफ अमोनिया, लेट्स कन्वर्ट अमोनिया मास इनटू मोल में जाओ पहले। चलो मास से मोल में जाओ, देखो मैं हाईलाइट भी दे रहा हूं और फिर तुम निकालो मोल से एटम, सॉरी मोल से मॉलिक्यूल, देन फ्रॉम मॉलिक्यूल यू फाइंड द नंबर ऑफ एटम्स। कौन से एटम्स होते हैं? ओनली हाइड्रोजन एटम। एच एटम निकालो, सॉल्व करते जाओ बुक पे। तो 5.1 ग्राम इसको किससे डिवाइड करेंगे बताओ? 17 से, करेक्ट ना? तो कितने मोल का आंसर? 0.3 मोल, वेरी गुड। तो 0.3 मोल को मॉलिक्यूल में कन्वर्ट कर रहा है तो मल्टीप्लाई बाय क्या होगा? Na। Na। तो कितने मॉलिक्यूल हो गए? 0.3 Na। 0.3 मॉलिक्यूल, वेरी गुड। समझे ये? अच्छा, इसमें सिर्फ हाइड्रोजन चाहिए तो यहाँ पे ऊपर जाओ और देखो हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी कितनी है? 3। हाइड्रोजन सिर्फ पूछा है, पूरा एटम्स नहीं। पूरा पूछा होता तो हम लोग किससे मल्टीप्लाई करते हैं? 4 से। 4। कौन की एटॉमिसिटी 4 है, लेकिन उसमें से हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी सिर्फ पूछा है, उसमें तो मल्टीप्लाई करूंगा 3। मुझे आंसर 0.9 Na। चलो अब एक और दे रहा हूँ मैं, उसके अंदर तुम सॉल्व करते हो। ये तो मैंने तुम्हारे लिए निकाल दिया, अब तुम एक कैलकुलेट करके दो मुझे। फाइंड द नंबर ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन एटम्स, फाइंड द नंबर ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन एटम्स इन 0.98 ग्राम्स ऑफ H2SO4। कैलकुलेट
कैलकुलेट करो, यहाँ पे तुमको हाइड्रोजन दिया है 1, सल्फर है 32 और ऑक्सीजन 16 है। चलो निकालते हैं कितने हाइड्रोजन एटम्स है और कितने ऑक्सीजन एटम्स है, इंडिविजुअली तुमको निकालने हैं इन 0.98 ग्राम्स ऑफ H2SO4। यस आ रहा है, कर रहे हो? यस सर। फोर निकाले, मॉलिक्यूलर वेट कितना है? 49। H2SO4 का मॉलिक्यूलर वेट 49 कैसे होगा? 32 तो 96 है ना 98 मोल्स में आओ, 0.1 मोल। डिवाइड बाय करोगे 98 तुमको हो जाएगा 10^-2, या मैं बोल सकता हूँ ये 0.01। नहीं 0.01 आ रहा है, ऐसा आ रहा है ना 0.98 डिवाइड बाय 98, ये तुम्हें दो प्लेस शिफ्ट कर लो, आंसर 10^-2 आ रहा है। हाउ मच इज 10^-2? 0.01। यस मिला, ये 0.01 भी लिख सकते हो या डायरेक्ट 10^-2 भी लिख सकते हो, जो भी तुमको पावर में लिखना है पावर में लिख। तो अब ये मोल हो गया, मोल से किधर जाएंगे? मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल होंगे। मॉलिक्यूल के लिए क्या करोगे? मॉलिक्यूल के लिए मल्टीप्लाई 0.01 Na। अब अगर तुमको इसकी वैल्यू चाहिए होगी ना, तो ऐसे तुम 6.022 × 10^23 और मल्टीप्लाई बाय 10^-2 कर देना। 0.01 क्या होता है? 10^-2 ही तो होता है, और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? 6.022 × 10^20। इसी समझेंगे ये yes. तुमको पता है, जब भी जरूरत पड़ेगी मल्टीप्लाई कर लेना। यहाँ पे मैं सारे सम एनए में ही कर रहा हूँ ताकि तुमको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, एनए की वैल्यू तो आप एनी टाइम डाल सकते। चलो मॉलिक्यूल मिल गए। अच्छा मॉलिक्यूल से मुझे दो चीजें पूछी है उसने, कौन कौन सी पूछा है उसने? एक पूछा हाइड्रोजन ऑक्सीजन, तो हाइड्रोजन एटम्स निकालते हैं, और यही दूसरा हम लोग निकालते हैं ऑक्सीजन एटम्स। मुझे बताओ इस फॉर्मूला में हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी कितनी है? 2। तो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय क्या करूंगा? यहाँ पे मैं करूंगा मल्टीप्लाई बाय 2। इजी समझे? जितने भी तुम मॉलिक्यूल जाएंगे उसी में एटॉमिसिटी मल्टीप्लाई करनी है। अगर तुमको हाइड्रोजन पूछा तो हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी, अगर उसने ऑक्सीजन पूछा तो ऑक्सीजन की एटॉमिसिटी। इसमें ऑक्सीजन की एटॉमिसिटी कितनी है? 4। ऑक्सीजन एटम कितने मिलेंगे और हाइड्रोजन कितने मिलेंगे बताओ? हाइड्रोजन मिलेगा पूरा मॉलिक्यूल मेरा 0.01 Na, ये हो जाएगा 0.02 Na, 0.02 Na, और यहाँ पे कितना आएगा? 0.04 Na, Na, 0.04 Na, and here you will get 0.02 Na हाइड्रोजन। कंप्लीट कर लो ये भी। Done. समझ में आ रहा है ये कैसे चल रहा है? मास, वॉल्यूम, मोल, पार्टिकल, इन सब के रिलेशन। यस इनको ध्यान में रखना है। ओके चलो एक और, अब देखो दो चीजों का डिफरेंस तुमको समझना है, एक यू का और एक ग्राम का। तुमको क्वेश्चन हमेशा आता है ये कि बताओ कितने एटम्स प्रेजेंट है, यू भी देते हैं और ग्राम भी देते हैं, उसको समझते हैं हम लोग। मान लो मुझे, देखो एक चीज याद रखो, अगर मैं तुमको बोल रहा हूँ 12U कार्बन, क्या लिखा है मैंने पढ़ो यहाँ पे, 12U कार्बन। यू क्या होता है? यू इज द यूनिफाइड मास। तो 12U कार्बन, अब देखो एक मोल कार्बन का जो होता है, 1 मोल ऑफ कार्बन, ये मोल ऑफ कार्बन है, और 1 कार्बन एटम, इनमें फर्क है।
एक कार्बन एटम का मास कितना होता है? एक कार्बन, सिर्फ सिंगल एक कार्बन एटम का मास होता है 12 न्यूट्रॉन। समझे? लेकिन अगर मेरे पास वन मोर कार्बन है तब इसका मास कितना होगा? 12 ग्राम। तो अगर ग्राम लिख दिया तो वो कितने कार्बन एटम हो जाएंगे? वो कार्बन एटम हो जाएगा वन मोल। मतलब कितने कार्बन एटम का मास है 12 ग्राम? 6.022 इंटू 10^23 कार्बन एटम का मास है 12 ग्राम। ये स्टूडेंट्स ये बात समझ में आ रही है? लेकिन अगर मैं बोलूं 12U, अगर तुमको यू यूनिट दिया है मतलब वो सिर्फ कितने कार्बन एटम का मास है? 1 कार्बन एटम का मास। अब इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा वो मैं बताता हूँ। पहले ये तुम नोट करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यू दिया है तो वो सिर्फ एक एटम का मास है, अगर ग्राम दिया तो वो एक मोल का मास है। तो ये एटम और मोल ध्यान में रखो। यूनिफाइड मास हमेशा पर्टिकुलर एटम का होता है या किसी कंपाउंड होगा तो मॉलिक्यूल का होता है, लेकिन ग्राम जो होता है वो मोल्स का होता है। अगर मैं कल को तुमको देखो क्वेश्चन दे रहा हूं अब मैं और तुम इसका आंसर बताओगे मुझे, जैसे मैंने दे दिया 72U कार्बन, तुमको क्वेश्चन कह रहा है फाइंड द नंबर ऑफ कार्बन एटम, और यहीं पे मैं देख रहा हूं 72 ग्राम कार्बन, तुमको फाइंड करना है नंबर ऑफ कार्बन एटम्स, हाउ मेनी कार्बन एटम्स आर प्रेजेंट, हाउ मेनी कार्बन एटम्स आर प्रेजेंट इन 12U कार्बन, 72U कार्बन एंड 72 ग्राम कार्बन। आएगा करने? यस। 72 डिवाइड बाय 12, यहाँ पर याद रखो दोनों में डिवाइड बाय 12 भी होगा, लेकिन यहाँ पर जब तुम 72 को डिवाइड बाय 12 करोगे कार्बन एटम, ये सीधे एटम ही मिल गया तुम्हें। लेकिन अगर इसको तुम 12 से डिवाइड कर रहे हो, 72 डिवाइड बाय 12, ये तुमको क्या देगा पता है? ये तुमको देगा 6 मोल कार्बन एटम, मोल कार्बन एटम्स ग्राम लिखा हुआ है, ग्राम वर्ड के साथ हमेशा मोल चलेगा। मेरी बात आ रही समझ में? दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है? पहले वाले में सीधे तुमको कार्बन एटम ही मिल गया, लेकिन यहाँ पे तुमको कार्बन एटम नहीं मिल रहा, यहाँ पे तुमको मिल रहा है 6 मोल कार्बन। अगर मुझे कार्बन मिलेगा क्या करना पड़ेगा? मुझे 6 मल्टीप्लाई बाय कितना करना पड़ेगा? 6.02 × 10^23 नंबर ऑफ कार्बन आइटम कितने हो गए? मल्टीप्लाई कर लो जो भी है, 6 × 12 × 13 × 16 × 36.132 × 10^23 कार्बन आइटम। कितने एटम्स का मास होगा? 72 ग्राम। गाइस इज दिस डिफरेंस क्लियर? यू और ग्राम डिफरेंस समझ में आ रहा है? यस। चलो तो ये भी लिखो, अब इस ये तुमने एलिमेंट में किया है, अब यही मैं कंपाउंड में भी ले रहा हूँ। डिफरेंस बिटवीन यू एंड ग्राम, ग्राम के साथ हमेशा मोल होता है, इसीलिए मैंने तुमको बोला है मास को हमेशा मोल में बदलो, क्योंकि अगर डेटा ग्राम में है तो मोल हो जाएगा, लेकिन अगर डेटा यू में है तो तुमको मोल नहीं मिलेगा, तुमको सीधे क्या मिल जाएंगे? सीधे ही तुमको एटम या मॉलिक्यूल मिल जाएगा। तो जो तुम्हारा स्टेप होता है इनटू एनए करते हो ना, इनटू एनए मोल से एटम में जाने के लिए क्या करते हो? इनटू एनए करते हो ना, यहाँ पर तुमको सीधा डायरेक्टली एटम्स मिल जाएगा, इनटू एनए तुमको करना ही नहीं है। यस डन, ओके। चलो अब आते हैं नेक्स्ट कंपाउंड ले लेते हैं। चलो देखो, तुमको मान लो मैंने दिया 5.4 U water और यहाँ पर मैंने दे दिया 54 U, ले लो चलो समझने के लिए 54 U water, 54 ग्राम water। देखो गाइस, now water is a compound। अब ये 54 U water में compound का smallest particle कौन होता है?
is the smallest particle of compound? Molecules. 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 अभी एक वाटर मॉलिक्यूल का मास कितना होता है? एक वाटर मॉलिक्यूल का मास कितना होता है? 18 होता है. ऑक्सीजन 16 और हाइड्रोजन 18. करेक्ट ना? 16 और हाइड्रोजन 16. यस. एक वाटर मॉलिक्यूल 18 ग्राम है. तो अगर 18 यू है तो यहाँ पर 54 यू है. तो डिवाइड बाय मुझे क्या करना है? डिवाइड बाय मुझे करना है. वाटर का जो मोलार मास है ना उसी से डिवाइड होगा दोनों भी. ये भी 18 से होगा, ये भी 18 से ही होगा. लेकिन ये तुमको क्या देगा? ये तुमको देगा सीधे मॉलिक्यूल ऑफ वाटर. देखो डायरेक्टली इसने मॉलिक्यूल दे दिया क्योंकि ये डेटा यू में चल रहा था. यस. ये भी तुमको 3 देगा. लेकिन मॉलिक्यूल देगा वाटर डेटा ग्राम में चल रहा है. नहीं नहीं ये मुझे क्या देगा? ये मुझे देगा मोल वाटर. इज द डिफरेंस क्लियर एवरीवन? यस. अच्छा ये मोल कौन सा है? ये मोल तुम्हारा मॉलिक्यूल का है. अब अगर मुझे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ढूंढने हैं तो मुझे मल्टीप्लाई का क्या करना पड़ेगा? एनए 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 वाटर मॉलिक्यूल. तो जब यू होता है तो आंसर 3 आता है. लेकिन अगर ग्राम होता है तो आंसर 3 नहीं आता है बल्कि आंसर क्या आता है? आंसर आने इज द पार्ट क्लियर? यस. अच्छा अब इसी में और एक चीज देखो. कल को मान लो मैंने तुमसे पूछ लिया कि ये 54 यू में कितने ऑक्सीजन एटम है और कितने हाइड्रोजन एटम है. बताओ इसमें कितने ऑक्सीजन एटम है? कितने मॉलिक्यूल है? 3. मॉलिक्यूल में कितना ऑक्सीजन है? 1. एक मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन है? 2. कितने हाइड्रोजन एटम हो गए? 6 हाइड्रोजन एटम. और कितने ऑक्सीजन एटम? 3 ऑक्सीजन एटम. करेक्ट ही नहीं? यस. ये 3 ऑक्सीजन है. 3 ऑक्सीजन एटम. इतना समझ गए? अच्छा लेकिन अगर मैं तुमसे यहाँ पे पूछ लूँ कि भाई 54 ग्राम वाटर में कितने हाइड्रोजन कितने ऑक्सीजन है तो क्या आएगा आंसर? कितने हाइड्रोजन? फिर से देखो एक मॉलिक्यूल में 2 है लेकिन 3 एनए तो कितना आ जाएगा? 6 एनए हाइड्रोजन. और कितना ऑक्सीजन? 3 एनए ऑक्सीजन. तो ये तुम्हारे एटम्स हो गए. तो हमेशा ग्राम के साथ तुम्हारा एनए जुड़ा होगा के साथ तुम्हारा डायरेक्टली वैल्यू मिलेगा. वहां पे कोई एनए की वैल्यू नहीं आएगी क्योंकि यूनिफाइड मास हमेशा सिंगल पार्टिकल का होता है. एक एटम या एक मॉलिक्यूल का मास हमेशा यूनिफाइड में चलता है. यूनिफाइड में रहता है. ये भी एक है, इसको भी कंप्लीट कर लो. चलो अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन हम अपोजिट जाते हैं. अभी तक तुम मास से मॉलिक्यूल पार्टिकल में आए, अब तुमको उल्टा समझो मॉलिक्यूल दिया है. अब तुमको जो है उसमें फाइंड द of water containing 0.02 × 10^22 molecules. तुमको molecule से mass पूछा है. चलो opposite जाओ. आप कैसे जाओगे बताओ? पहले molecule से mole से मोल से मास. चलो गाइस ये भी सॉल्व करो. अब इसको देखते हैं. तो भाई यहाँ पे मॉलिक्यूल दिया है तुमको तो सबसे पहले 6.022 × 10^22 मॉलिक्यूल है. जाएंगे मोल, कैसे जाओगे मोल्स में? डिवाइड बाय एनए. 6.022 × 10^22 को डिवाइड कैसे करेंगे? एनए से एनए कितना है? एनए 6.022 × 10^23 है. मतलब अगर तुम देखो तो ये सब का आंसर हो जाएगा. ये वाला पॉइंट 10 हो जाएगा. मतलब वैल्यू कितनी आ गई? 0.1 मोल मिला. ये स्टूडेंट मिल रहा है? ये बात समझ में आ रही है? यस.
डिवाइड बाय एनए किया है हमने, एनए की वैल्यू है 6.02 × 10⁰³। तो अब अगर तुम डिवाइड करोगे तो 10⁰² डिवाइड बाय 10⁰³ कितना आएगा, ये 1/10। 1/10 कितना हो गया 0.1। तो ये 0.1 मोल मिला मुझे, क्योंकि हमारे पास मॉलिक्यूल थे, मॉलिक्यूल से हम मोल में आ गए। चलो अब मोल से किधर जाना है, मास, मास में जाना है। कैसे जाओ बताओ, मल्टीप्लाई बाय मॉलिक्यूलर वेट, मल्टीप्लाई बाय मॉलिक्यूलर वेट। वाटर का मॉलिक्यूलर वेट कितना है, 18। ये कितना हो जाएगा मास, 1.8। मतलब कितने ग्राम हो गए, 0.18, इट विल बी 1.8 ग्राम। यहाँ पे प्रॉपरली लिख देता हूँ, 0.1 मोल मल्टीप्लाई बाय मॉलिक्यूलर वेट, 0.1 × 18, 1.8 ग्राम। मतलब जो वाटर का मास है वो कितना आ रहा है, 1.8 ग्राम। चलो तो ये देखो यहाँ पे 9.044 × 10⁰² molecules of oxygen is present. Find the volume occupied by oxygen. निकालो, सॉल्व करो, सॉल्व करो तुम। ये स्टूडेंट्स फटाफट करो, ये तो आंसर मिल रहा है 4.48 liters। 4.48 liter चेक करते हैं, 12.044 × 10⁰² मॉलिक्यूल है। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या निकालते, मोल्स है ना, 12.044 × 10⁰² मॉलिक्यूल्स। तो पहले मॉलिक्यूल से हम लोग मोल्स में आ जाए, मोल्स कैसे मिलेगा, 12.044 × 10⁰² डिवाइडेड बाय अवोगाड्रोस नंबर 6.022 × 10⁰³, करेक्ट ना। अब अगर तुम ध्यान तो ये डबल है, ये 2 है और ये नीचे 10 है, मतलब ये 2/10, तो 0.2 या 0.2 मोल मिल रहा है सबको, यस और नो, यस। देखो ये 2/10, 0.2 मोल मिला, यस सर। अब 0.2 मोल से पहले वॉल्यूम ऑक्यूपाई बोला है, तो 1 मोल कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है, 22.4 लीटर, यस। 0.2 मोल अभी मोल से वॉल्यूम में जा रहा है, तो मल्टीप्लाई बाय 22.4 कितना हो जाएगा, ये 4.48 लीटर, यस। 4.48 लीटर ऑफ ऑक्सीजन आएगा, 4.22.4 मल्टीप्लाई बाय 0.2 वैल्यू होता है 4.48 लीटर ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन ठीक है, ये वैल्यू किसके होगी, ये वैल्यू होगी है एचसीपी, एचसीपी सॉल्यूशन पर की वैल्यू ऑक्यूपाइड। ओके स्टूडेंट्स क्लियर, यस यस सर। आज का सेशन हम लोग अब यहाँ पे कर रहे हैं, नेक्स्ट सेशन में हम लोग अपने जो टेक्निक के एक्सरसाइज के क्वेश्चन है उसको थोड़ा सॉल्व करेंगे। ओके, तब तक ये पूरा कॉन्सेप्ट रिवाइज करना, मास मोल मोल पार्टिकल, मोस्टली तुम्हारा जो पूरा चैप्टर है वो इसी पर बेस्ड है, कि बहुत सारा जो पार्ट है वो तुम्हारे पोर्शन में से डिलीट किया है उन्होंने, जैसे लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, तो कुछ 30% सिलेबस तुम्हारा डिलीट किया है, ठीक है। तो इसलिए वो वाले पार्ट अभी हम लोग नहीं कर रहे, तो अभी हमने जो बाकी का चैप्टर है वो तुम्हारा ऑलमोस्ट डन है, तो अब इसके अंदर जो तुम्हारे एक्सरसाइज के क्वेश्चन है वो हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे।